بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سابقہ درس میں فجر کی سنتوں سے ریلیٹڈ جو مسائل ہیں ان کا میں نے تذکرہ کیا تھا. فجر کی جو دو رکعت سنتیں ہیں ان کی فضیلت اہمیت اور ساتھ ہی ان دو رکعتوں سے ریلیٹڈ مسائل کا. آج کے درس میں ظہر کی جو سنتیں ہیں ان کی فضیلت ان کی اہمیت اور ساتھ ہی ظہر کی سنتوں سے متعلقہ کچھ مسائل آپ کی خدمت میں بیان کیے جائیں گے. سب سے پہلا سوال یہ ہے ظہر کی سنتوں کی اہمیت کیا ہے اور ان سنتوں کی فضیلت کیا ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں حفظت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 رکعات, میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے 10 رکعتیں محفوظ کر لی ہیں. ظہر سے پہلے 2 رکعت, ظہر کے بعد 2 رکعت, ورکعتین بعد المغرب فی بیتہ, مغرب کے بعد 2 رکعتیں جس کو آپ گھر میں ادا کیا کرتے تھے, ورکعتین بعد العشاء فی بیتہ, عشاء کے بعد کی 2 رکعتیں جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں ادا کرتے تھے, ورکعتین قبل الصبح, اور فجر سے پہلے 2 رکعتیں. تو ان 10 رکعتوں کو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد کر لیا ہے. آپ ان 10 رکعتوں کی پابندی کیا کرتے تھے. سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان لا یدع 4 قبل الظہر ورکعتین قبل الغداۃ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر سے پہلے 4 رکعت پڑھنا اور فجر سے پہلے 2 رکعت پڑھنا کبھی آپ ان کو ترک نہیں کرتے تھے. تو ظہر سے پہلے 4 رکعت کی آپ پابندی کیا کرتے تھے. یہ روایت صحیح بخاری میں ہے. صحیح مسلم میں یہ روایت اس طرح موجود ہے. عبداللہ بن شقیق فرماتے ہیں میں نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نوافل سے متعلق سوال کیا. آپ کے جو نفل صلوات ہیں ان سے متعلق میں نے سوال کیا تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیتے ہوئے فرمایا کان یصلی فی بیتی قبل الظہر 4, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں ظہر سے پہلے 4 رکعت پڑھتے تھے. دیکھیے نمازوں کے بعد جو عموماً مصلیوں سے غلطی سرزد ہوتی ہے وہ یہ ہے, جو نمازوں سے جو ریلیٹڈ سنتیں ہیں مسجد میں پڑھنے کی پابندی کرنا بھی ہے. حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھروں کا قبرستان نہ بناؤ, نوافل کا ایک حصہ گھر میں ادا کیا کرو. اب سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کان یصلی فی بیتی قبل الظہر 4, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں ظہر سے پہلے 4 رکعت پڑھتے تھے. ثم یخرج فیصلی بالناس, پھر آپ گھر سے نکلتے لوگوں کو نماز پڑھاتے, پھر میرے گھر میں داخل ہوتے, فیصلی رکعتیں 2 رکعت پڑھتے تھے. وہ کان یصلی بالناس المغرب, آپ لوگوں کو مغرب کی نماز پڑھاتے تھے. ثم یدخل, پھر گھر میں داخل ہوتے, فیصلی رکعتیں 2 رکعت پڑھتے تھے. ویصلی بالناس العشاء, لوگوں کو عشاء کی نماز پڑھاتے اور گھر میں داخل ہو کر کے 2 رکعت پڑھتے تھے. وکان یصلی من اللیل 9 رکعات فیہن الوتر, اور رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 9 رکعت پڑھتے تھے, ان میں وتر بھی شامل ہوتا تھا. علی بن ابی طالب فرماتے ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی قبل الظہر 4 وبعدها رکعتین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر سے پہلے 4 اور بعد 2 رکعتیں پڑھا کرتے تھے. اب ان کی فضیلت کیا ہے. عبداللہ بن صائب فرماتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی 4 بعد ان تزول الشمس قبل الظہر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سورج کے زوال ہونے کے بعد ظہر سے پہلے 4 رکعت پڑھتے تھے.
और फरमाते इन्नहा साअतुन तुफ्तहु फीहा अबवाबुस समा, ये वो घड़ी है जिसमें आसमान के दरवाजे ओपन कर दिए जाते हैं। मैं चाहता हूँ कि मेरा नेक अमल इस घड़ी अल्लाह के हुजूर पहुँचाया जाए। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो फरमाते हैं, समीअतु उमर इब्न अल खत्ताब, मैंने उमर इब्न अल खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को फरमाते हुए सुना, वो कहते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना, आप फरमा रहे थे अरबा रकअतिन क़ब्ल अज़्ज़ुहरी बाद अज़्ज़वाल, ज़ुहर से पहले सूरज के ज़वाल होने के बाद पढ़ी जाने वाली चार रकात तअदीलु बिसलाति सहरी, ये क़ियामुल लैल के बराबर है। ज़ुहर से कबल अदा की जाने वाली चार रकातें तअदीलु बिसलाति सहर, ये क़ियामुल लैल के बराबर है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाहि अलैहि ने इस रिवायत को हसन करार दिया है शवाहिद की बिना पर। बकिया उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की मशहूर मारूफ रिवायत सुनन तिर्मिज़ी सुनन नसाई में रिवायत मौजूद है, वो फरमाती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सल्ला अरबअन क़ब्ल अज़्ज़ुहरी व अरबअन बादहा लन तमस्सहु नार, जिसने ज़ुहर से कबल चार रकातें और ज़ुहर के बाद चार रकातें पढ़ी उसे जहन्नम की आग नहीं छोएगी। और सुनन तिर्मिज़ी के अल्फाज ये हैं, मन हाफ़ज़ा अला अरबअ रकअतिन क़ब्ल अज़्ज़ुहरी व अरबअन बादहा हर्रमहुल्लाहु अला नार, जिसने ज़ुहर से पहले चार रकातों की और ज़ुहर के बाद चार रकातों की पाबंदी की अल्लाह उसको जहन्नम की आग पर हराम कर देगा। उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, जब से मैंने ये हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी सुनी कभी मैंने इन रकातों को तर्क नहीं किया। और उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ही की रिवायत है, वो फरमाती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सल्ला फिल यौमि वल लैलति 12 रकअतन ततव्वुअ, जिसने दिन और रात में 12 रकातें नफिल पढ़ी, बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्ना, अल्लाह जन्नत में उसके लिए घर तामीर करेगा। वो 12 रकातें कौन कौन सी हैं, अरबअन क़ब्ल अज़्ज़ुहरी, ज़ुहर से पहले 4, व रकअतैन बादहा, ज़ुहर के बाद 2, व रकअतैन बाद अल मग़रिब, मग़रिब के बाद 2, व रकअतैन बाद अल इशा, इशा के बाद 2, व रकअतैन क़ब्ल सलात अल ग़दात, फज्र से पहले। अब यहाँ एक सवाल ये है, जिसने किसी दिन में 12 रकातें नवाफिल पढ़ी अल्लाह जन्नत में उसके लिए घर बनाएगा। अगर कोई आदमी दिन में किसी दिन 12 रकात पढ़ ले अल्लाह उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा या उसके लिए मुदावमत करनी होगी? मिसाल के तौर पर किसी ने 3 दिन कंटिन्यू 12 रकात पढ़ी, क्या उसके लिए जन्नत में 3 घर बनाए जाएंगे? या जो हमेशा इनकी पाबंदी करता है उसके लिए ये फ़ज़ीलत है? इस रिवायत की बिना पर शेख सालेह उसैमीन रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, मन सल्ला 12 रकातें फ़ी यौमिन व लैला, जिस किसी ने दिन और रात में 12 रकातें नमाज पढ़ी अल्लाह जन्नत में उसके लिए घर बनाएगा। अगर हर दिन पढ़ेगा तो हर दिन के बदले एक एक घर उसके लिए तामीर किया जाएगा, हर दिन पढ़ेगा तो हर दिन उसके लिए एक एक घर तामीर किया जाएगा। लेकिन बाज़ अहले इल्म ने सईद आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उस रिवायत की बिना पर, जिसमें मन साबरा के अल्फाज आए हैं, जो मुदावमत करता है, तो ये हदीस 2 तरह के अल्फाज से आई है। एक में साबरा का जिक्र नहीं है, मुदावमत का जिक्र नहीं है, मन सल्ला फिल यौमि वल लैला, जो दिन और रात में 12 रकातें नफिल पढ़ेगा उसके लिए फ़ज़ीलत है। लेकिन बाज़ रिवायतों में मन साबरा के अल्फाज आए हैं, जो मुदावमत करेगा, तो बज़ाहिर लगता है कि ये फ़ज़ीलत उसके लिए है जो मुदावमत करता है। अब यहाँ एक सवाल ये है, ये सवाल भी कसरत से पूछा जाने वाला है, ज़ुहर से कबल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 रकात भी पढ़ते थे और 4 रकात भी पढ़ा करते थे, ज़ुहर से कबल अगर 2 रकात पढ़ा जाए तो मसला नहीं है, अगर 4 रकात पढ़ा जाए तो उसका तरीक़ा क्या होगा, उसका तरीक़ा क्या होगा? ज़ुहर से
पहले पढ़ी जाने वाली चार रकात की अदायगी का तरीक़ा क्या है, उसको कैसे अदा किया जाएगा, क्या कंटिन्यू चार रकात पढ़ेंगे या दो दो रकात पढ़ के सलाम कर देंगे। अफजल और औला यही है, अफजल यही है, औला ये है, जो जोहर से पहले चार रकात पढ़ना चाहता है वो दो दो करके पढ़ें, दो दो करके पढ़ें। इसलिए कि इब्न उमर की रिवायत है, शकलबानी रहमतुल्लाहि अलैहि ने इस रिवायत को सही करार दिया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलातुल लैल वन नहारी मतना मतना, दिन और रात की जो नफिल नमाजें हैं उनको दो दो करके पढ़ा जाएगा। तो औला यही है कि जहर से पहले पढ़ी जाने वाली चार रकातों को दो दो करके पढ़ा जाए, दो रकात पढ़ लें, सलाम फेर लें, फिर दो रकात पढ़ें। अगर चार रकातें दो दो के बजाय सिर्फ एक सलाम से पढ़ ली जाएँ तब भी जायज़ है, अगर एक सलाम से पढ़ ली जाएँ तब भी जायज़ है। मुसन्नफ़ अब्दुल रज़ाक में अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अमल से ये चीज़ साबित है, और इब्ने अबी शैबा में अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में भी आता है, कान युसल्लिम अरबअ बितस्लीमतिन वाहिदा, चार रकातें एक सलाम से पढ़ा करते थे, तो ये भी दुरुस्त है। बल्कि एक रिवायत शमाइल तिरमीज़ी में है, मुस्नद अहमद में भी ये रिवायत मौजूद है, शमाइल तिरमीज़ी में शेख अल्बानी रहमतुल्लाहि अलैहि ने इस रिवायत को सही करार दिया है, और फिर इसी तरह से मुस्नद अहमद के मुहक्किक़ शुएब अरनाउद रहमतुल्लाह ने भी इस रिवायत को सही करार दिया है। अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدمن أربع ركعات عند زوال الشمس، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سورج کے زوال کے بعد جو چار رکعتیں تھیں آپ پابندی سے پڑھا کرتے تھے۔ ابو ایوب انصاری کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول انک تدمن هذه الاربع رکعات عند زوال الشمس، اللہ کے رسول آپ تو ان رکعتوں کی پابندی کرتے ہیں، जब सूरज जवाल होता है आप पाबंदी के साथ इन चार रकातों का अहतमाम करते हो। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन अबवाब समाई तुफ्तह इंद ज़वाल शम्स, जब सूरज जवाल होता है तो उस वक्त आसमान के दरवाजे ओपन कर दिए जाते हैं, जब तक जहर नहीं पढ़ ली जाती तब तक ये ओपन ही रहते हैं। मैं चाहता हूँ अयुस आदली सात खैर कि इन औकात में मेरे आमाल अल्लाह के हुजूर पेश हो। कुल्तु अफी कुल्लिहिन्ना क़िरा, मैंने पूछा अल्लाह के रसूल ये जो चार रकातें हम पढ़ते हैं इन चारों में क़िरात किया जाएगा, अफी कुल्लिहिन्ना क़िरा, आप सुन फरमाए नाम हाँ। फिर अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला ने पूछा हल फीहिन्ना तस्लीमुन फासिल, अल्लाह के रसूल दरमियान में सलाम फेरा जाएगा, हल फीहिन्ना तस्लीम उन फासिल, दो रकातों के बाद दरमियान में सलाम होगा। قال لا, आपने फरमाया नहीं, आपने फरमाया नहीं। तो इस रिवायत को शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने शमाइल तिरमीज़ी में सही करार दिया है। तो इस रिवायत से मालूम हो कि अगर चार रकातें एक साथ पढ़ ली जाएं बिना सलाम के तब भी दुरुस्त है, तब भी दुरुस्त है, बल्कि इस रिवायत की रोशनी में अफजल यही लग रहा है। ठीक है, बखिया एक रिवायत है सुनन अबी दाऊद के अंदर अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, अरबअन क़ब्ल ज़ुहरी लैसा फ़ीहिन्ना तस्लीम, ज़ुहर से पहले पढ़ी जाने वाली चार रकातें दरमियान में जिसमें सलाम ना हो आसमान के दरवाजे ओपन कर दिए जाते हैं, इसमें जो लैसा फ़ीहिन्ना तस्लीम का जो वर्ड है दरमियान में सलाम ना हो शेख अल्बानी रहमतुल्लाहि अलैह ने ज़ईफ़ करार दिया है, बाकी रिवायत को सही करार दिया है, लेकिन इसकी तायीद वो पहली रिवायत से हो जाती है। उस रिवायत के रावी भी अबू अय्यूब अंसारी हैं, इस रिवायत के रावी भी अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो मालूम हुआ दोनों दुरुस्त हैं, दोनों दुरुस्त हैं, या तो आप दो दो करके दो रकात पढ़ें सलाम फेर लें, या तो कंटिन्यू चार रकात पढ़ लें, कंटिन्यू चार रकात पढ़ें आखिर में सलाम फेर दें, ये भी दुरुस्त है। अब दरमियान में तशहुद कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, इस बारे में असर के मसाइल
अगले दर्स में मैं इस पर गुफ्तगू करूँगा, उस बारे में एक रिवायत आई है, उस रिवायत का माना और मफहूम क्या है इंशाल्लाह अगले दर्स में बयान करूँगा। अब यह एक सवाल ये है, अगर किसी की सुन्नत मुअक्कदा छूट जाए, जोहर से पहले की चार रकातें छूट जाए, क्या तो वो ख़ज़ा देगा या ख़ज़ा नहीं देगा? फजर की तो ख़ज़ा दे सकता है, इस बारे में दलीलें हम लोग पढ़ चुके हैं। अगर कोई आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ, ठीक है, कोई आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ, उसके लिए चार रकात पढ़ने का मौका नहीं है, अभी एक दो मिनट में इकामत हो जाएगी, अब ऐसा आदमी क्या जुहर की फ़र्ज़ नमाज पढ़ लेने के बाद इन चार रकात सुन्नत मुअक्कदा की ख़ज़ा दे सकता है कि नहीं दे सकता है? इनकी ख़ज़ा दे सकता है कि नहीं दे सकता है, क्या ख्याल है आपका? तो मतलब क्या है, यहाँ बैठने वालों में से किसी ने ख़ज़ा नहीं दी है, पढ़ सकते हैं? तो अहले इल्म के सही कौल के मुताबिक सुन्नत मुअक्कदा की ख़ज़ा मुस्तहब है, अहले इल्म के सही कौल के मुताबिक सुन्नत मुअक्कदा की ख़ज़ा मुस्तहब है। यही मौक़िफ़ शवाफ़ी हज़रात का है, हम्बली हज़रात के यहाँ मशहूर कौल यही है, जबकि मालिकी और हनफी इसके मुखालिफ हैं, उनके पास ख़ज़ा नहीं है। तो इसमें राजे ये है कि ख़ज़ा दी जाए, अगर कोई आदमी ख़ज़ा देना चाहे तो ख़ज़ा दे सकता है। इसकी दलील सुन तिरमीज़ी की रिवायत है, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस रिवायत को हसन करार दिया है, सईद आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, कान इज़ा लम युसल्ली अरबअन क़ब्ल अज़्ज़ुहर सल्लल्लाहु बादहा, ज़ुहर से पहले की जो चार रकातें हैं अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना पढ़े होते तो ज़ुहर के बाद पढ़ लेते। कान इज़ा लम युसल्ली अरबअन क़ब्ल अज़्ज़ुहर, ज़ुहर से पहले अगर आपने चार रकातें ना पढ़ी होती तो क्या करते थे, सल्लाहुन्ना बादहा, बाद में पढ़ लेते। उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, सही बुखारी और मुस्लिम में रिवायत मौजूद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर के बाद दो रकातें पढ़ी, हालांकि आपने ही असर के बाद नमाज पढ़ने से मना किया था ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर के बाद दो रकात नमाज पढ़ी, तो उम्मे सलमा फरमाती हैं, फसअल्तुहु अन्हुमा, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से असर के बाद पढ़ी जाने वाली उन दो रकातों के बारे में सवाल किया, फ़क़ाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या बिन्त अबी उमैया, ए अबू उमैया की बेटी, ए अबू उमैया की बेटी, सअलती अनिल रकअतैन बाद अल-असर, असर के बाद पढ़ी जाने वाली दो रकातों से मुतालिक तुमने मुझसे सवाल किया है, बात यह है, वह इन्नहु अतानी नासुम मिन अब्दुल खैस, अब्दुल खैस का एक कबीला मेरे पास आया था, अब्दुल खैस के लोग मेरे पास आए थे, फशगलूनी अनिल रकअतैन अल्लतैन बाद अज़्ज़ुहर, ज़ुहर के बाद जो दो रकातें पढ़ता हूँ उनसे इन्होंने मुझे मशगूल रखा, ज़ुहर के बाद की दो रकातें मैं पढ़ नहीं सका, फहिया हातान, ये वही दो रकातें, फहिया हातान, तो आप सल्लम किसी अमल को शुरू करते थे उमूमन उसकी पाबंदी किया करते थे, मुदावमत किया करते थे, तो आप सल्लम ज़ुहर के बाद की जो दो रकातें हैं उसकी ख़ज़ा कब कर रहे हैं आप, असर के बाद, तो मालूम क्या हुआ कि सुन्नत मुअक्कदा की ख़ज़ा जायज़ है, मुमकिन है। अब यहाँ एक सवाल ये है, ख़ज़ा देगा तो कब देगा, ख़ज़ा देगा तो कब देगा, अगर किसी की ज़ुहर से पहले की चार रकातें छूट गई, ज़ुहर के बाद पहले वो दो रकात पढ़ेगा या पहले चार पढ़ के बाद में दो पढ़ेगा? बाद में वो ख़ज़ा देगा, ठीक है, इस मामले में वसअत है गरचे, लेकिन सही बात यह है कि
जहर के बाद की जो दो रकातें हैं जिसकी वो पाबंदी करता था, या चार रकातें हैं जिसकी वो पाबंदी करता था, पहले वो पढ़ लें, बाद में जो जहर से पहले की जो चार रकातें हैं उनकी ख़ज़ा दे लें। शेख सालेह उस्सैमीन रहमतुल्लाहि अलैह ने इसी को बेहतर माना है, और इस माने की एक रिवायत गालिबन सुनन इब्ने माजा के अंदर है, लेकिन उसमें ज़ौफ़ पाया जाता है, उस रिवायत में ज़ौफ़ है। सईद आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, इज़ा फ़ातत फ़िल अरबअ क़ब्ल ज़ुहर, ज़ुहर से पहले की चार रकातें कभी आपसे छूट जाती, सल्लल्लाहु बाद रकअतैन बाद ज़ुहर, ज़ुहर के बाद की दो रकातों के बाद आप पढ़ते थे, ज़ुहर के बाद की दो, गरचे इसकी सनद में कलाम है लेकिन राजे भी यही है कि पहले आप ज़ुहर के बाद की जो दो रकातें या चार रकातें जिसकी आप पाबंदी एहतमाम करते हैं पहले वो पढ़ लें, फिर उसके बाद जो आपकी जो चार रकातें जो छुटी हुई हैं वो पढ़ लें। तो ये कुछ ही मसाइल रहे ज़ुहर से मुतालिखा, सुन्नतों से मुतालिक, ठीक है। बाकी और कुछ मसाइल हैं, असर मगरिब इशा, फिर वितर के मसाइल थोड़ा तफसील से हम लोग पढ़ेंगे। वितर के बारे में बहुत सारे सवालात पूछे जाते हैं, इंशाअल्लाह उनसे मुतालिक एक एक मसले को हम तफसील से पढ़ने की कोशिश करेंगे। आज के लिए इतनी गुफ्तगू काफ़ी है, अगर इसी आज के दर्स से रिलेटेड किसी का सवाल है तो अपना सवाल पेश कर सकते हैं। ऐसी रिवायत मुझे नहीं मिली कोई, क्या है जमात खड़ रहे हैं तो वही तो मसला हो गया ना, पढ़ सकते हैं आराम से, तो छः रकात रहता है बाद में, कोई हरज नहीं, नीयत अलग अलग है ना, इन्नमल आमालु बिन्नियत, आमल का दर मदर नीयतों पर है। आप चार रकात जो है वो ख़ज़ा की नीयत से पढ़ रहे हैं और दो रकात बाद, अक्सर अहले इल्म ने कहा कि औला यह है कि दो सलाम से पढ़ ले, क्या बोले जो ये हदीस बताए, तो इसकी रूह से यही लगता है, जैसे मैंने बताया यही लगता है कि आप कंटिन्यू चार रकात पढ़ सकते हैं, बल्कि यही अफजल मालूम होता है, यही अफजल मालूम होता है। हालांकि अब मसला ये है, यहाँ और एक मसला भी है, नहीं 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 मसला ये है, ये जो ज़वाल के बाद जो रकातें पढ़ी जाती हैं, ठीक है, ज़वाल के बाद जो चार रकातें पढ़ी जाती हैं, क्या ये ज़ुहर से पहले इनका ताल्लुक है या एक मुस्तकिल नमाज है, समझे। अब जो हदीस में पेश किया, ठीक है, इस बारे में अहले इल्म का एक गिरोह कहता है कि नहीं, वो एक मुस्तकिल नमाज है ज़वाल के बाद पढ़ी जाने वाली, वो ज़ुहर से पहले की चार रकात नहीं है। लेकिन जुम्हूर अहले इल्म की राय ये है, जुम्हूर अहले इल्म की राय ये है कि वो ज़ुहर से पहले की चार रकातें में कोई मुस्तकिल नमाज नहीं है, लेकिन ये कौल ये है कि नहीं, वो एक मुस्तकिल नमाज है, वो ज़ुहर से पहले की चार रकातें नहीं है, ठीक है। लेकिन जुम्हूर अहले इल्म इसी के खायल है कि वो ज़ुहर से पहले की ही चार रकातें हैं, कोई मुस्तकिल नमाज नहीं है। इसी बिना पर मुझे अक्सर फतावे में किसी ने यह हदीस जिक्र नहीं की, सारे फतावे छान मारा में, ये हदीस अभी कुछ मगरिब से ईशान से कुछ देर पहले मुझे मिली है हदीस, सर्च करता रहा तो मुस्नद अहमद में मिली है रिवायत, बाद में फिर देखा तो शमाइल तिर्मिज़ी में है, शुएब अरनाउत ने सही करार दिया था, बाद में फिर शेख अल्बानी का हुक्म जानने की कोशिश किया तो शमाइल तिर्मिज़ी में शेख अल्बानी का हुक्म भी मिल गया, तो उन्होंने भी इस रिवायत को सही करार दिया है। फिर उसके बाद लगा तो ये तो इस मसले की हमारे पास वाज़ह दलील मौजूद है, अभी कुछ 15 मिनट पहले दर से कुछ ही मिनट पहले यह हदीस हाथ में लगी है, ठीक है। तो इसकी शुरुआत में यह बात भी जिक्र किया, किसने कहा कि एक मुस्तकिल नमाज है, और जुम्हूर अहले इल्म ने कहा कि नहीं, मुस्तकिल नमाज नहीं है, बल्कि वो ज़ुहर से पहले ही की चार रकात, ठीक है।
और जिन्होंने कहा कि अलग पढ़ेंगे उसी रिवायत को बुनियाद बना करके, शायद ये रिवायत उनके नज़र में ना आई हो। सलातुल्लैल मसना मसना सब अहले इल्म ने इसी रिवायत को बुनियाद बना करके कहा कि अफजल यही है, अफजल यही है, अफजल यही है। लेकिन ये रिवायत इस मसले में थोड़ा कौल फैसल है। ठीक, अगर आप उसको मुस्तकिल नमाज नहीं मानते हैं, उसको मुस्तकिल नमाज नहीं मानते हैं, जोहर से पहले की चार रकात मानते हैं, तो फिर ये रिवायत इस मसले में हमारे लिए कौल फैसल है, वाज़ दलील है। ठीक है, अबे वो कंटिन्यू पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे आगे मसला आ रहा है, तीन रकात कंटिन्यू पढ़ेंगे या नहीं, ठीक है, क्या उस बारे में कोई सरी रिवायत है या उमूमी रिवायतें हैं। दो तशहुद से एक सलाम से, हाँ एक सलाम दो तशहुद, उनकी क्या दलील है। असल में एक रिवायत है वो अगले दर्स में आएगी, इसलिए मैं बोला उनकी रिवायत أربع قبل العصر يفصل بينهن بالتسليم خير رواية ظهر سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چار رکعت پڑھتے تھے، یہ روایت بھی صحیح روایت ہے، ان دونوں رکعتوں کے درمیان سلام کے ذریعے سے فاصلہ کرتے تھے، ان دونوں رکعتوں کے درمیان بالتسلیم علی الملائکۃ المقربین، اس کی حدیث کے الفاظ کیا ہیں، آپ ان چار رکعتوں میں فاصلہ کرتے تھے، بالتسلیم علی الملائکۃ المقربین، جو مقرب فرشتے ہیں ان کی تسلیم کے ساتھ، یعنی اور مومنین پر سلامتی کے ساتھ۔ تو وہ جو حدیث کے جو الفاظ ہیں، چار رکعتیں ظہر سے پہلے آپ پڑھتے تھے، فاصلہ کرتے تھے، بالتسلیم علی الملائکۃ المقربین۔ اب یہ اس کا مفہوم کیا ہے، پھر اس بارے میں اختلاف ہے۔ اس نے کہا کہ یہاں تسلیم سے مراد سلام ہے، تسلیم سے مراد سلام ہے، سلام پھیر کر کے آپ فاصلہ کرتے ہیں۔ تو سلام کیا ہے، ملائکہ مقربین پہ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، مومنین پہ بھی ہو سکتا ہے، آدمی کی نیت ہے۔ احناف کے نزدیک وہ فرماتے ہیں کہ یہاں تسلیم سے مراد یہ جو السلام علیکم ایوہ النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین، تو انہوں نے وہ سلام مراد دیا، ٹھیک ہے۔ تو اس روایت کے معنی کی تعیین میں اختلاف ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو اگلے درس میں یہ مسئلہ واضح کروں، ٹھیک ہے۔ تو اسی روایت کو بنیاد بنا کر کے یہ کہتے ہیں کہ دو تشہد سے پڑھی جا سکتی ہے، ظہر سے پہلے پڑھیں گے تو عصر سے پہلے وہ طریقہ ہے، تو پھر ظہر سے پہلے بھی وہی طریقہ۔ ٹھیک ہے، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔